बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करना सारे भैन भरा ठीक ठाक हो सो और अल्लाह पाक ने हिफ्ज़ो अमान च सो। अज ना व्लॉग करने जी शुरू। अज नी वीडियो जी है ना बड़ी मज़ेदार होने वाली है। अज नी वीडियो भी तुसें मिल सी चैलेंज। अज अस चैलेंज करना है, लेकिन हूँ जा रहे असी बाज़ार कुछ चीज़ा आनियां चैलेंज वैसी तो नाल मेरे भापा उम्बर जासी तो इंशाल्लाह वीडियो तुसां एंड तक ज़रूर तकनी है तो इंशाल्लाह वीडियो बड़ी मज़ेदार होनी है। अज ना चैलेंज रेडी है। अज चैलेंज जोड़ा उसी ना वाटरमैलन उसी वाटरमैलन अस कट के लैंदा उम्र खासी तो ए ट्रे मैं खाना है तो जेड़ा बंदा पहला फिनिश करसी उसकी इनाम मिलसी तो जेड़ा हार जासी ना उसकी पनिशमेंट भी होसी। बाकी बिस्मिल्लाह पढ़ के जनाब अज ना चैलेंज करने जी शुरू। हुण पापा उम्र ज्वाइन कर लिया। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है पापा? वालेकुम सलाम। ठीक हो? तैयार हो चैलेंज वैसे? तैयार। उस दिन तो बड़े खुश हुए सो मैं जीत गया। पापे ने बड़े कितने ने अज वाटरमेलन खा लिया सो। रेडी हो? रेडी फुल। चलो बिस्मिल्लाह पढ़ के शुरू करो ना। करिए शुरू। चल शुरू। नमक लासो या नमक तो बगैर ही चलेगा? नमक क्या ना खाना से। ये हमारा वाटरमेलन आ गया है जी। तो सेटिंग शूटिंग करनी। 3 2 1 गो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टेस्टी है, टेस्टी है, मजे ना नमक पा लिए ना। जल्दी करिए आराम नाल, इस टाइम लिमिट कोई नहीं। जरा पहला खत्म कर ला सी उसकी नाम मिले आ जाती है। टेस्टी है, टेस्टी है। अबे apa mau जी aku di tengah lah इंशाल्लाह। ayam jam टेस्टी है, टेस्टी टिश्यू टिश्यू ada pun di tengah pun पूरा मुंह कर दूंगा। no itu jangan bisa doang jangan kaji tangan ये तो नाइस वन वन ये तो बड़ा आ गया। मुझे भी साथ यार बड़ा हो गया जी, बड़े बड़े पीस आ गए। ला ले सारी कड़ी ला ले सारी कड़ी ला ले यम्मी बढ़िया। सही कर लिया। बिस्मिल्लाह ने पहले आना वाटरमेलन खा रहे हैं जी आप ना पहले मुझे आ रहे हो फुल हो गया। फुल यम्मी हाँ यम्मी ये तीन डिश आ गए। ये नीचे क्या खाया आज में पिज्जा खा लिया। ये पनिशमेंट है ना कोई डर नहीं बात पक्का ना हो रहा है जैसे पनिशमेंट है इंशाल्लाह आपको जीतेगा। तो दो टुकड़े खाने पूरा पिज्जा खाना। मैं तो नहीं मालूम दो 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 क्या दो निकल रहा है। इस वाले बीच नमक भाई साहब वाटरमेलन खाएगा सब पी मेरे का तो मेरा सभी बदन इधर छोटी सी जान बदन आ रहा है। हाँ कोई माफ करना आपका आप ये बढ़िया मार के ऐसा है बटन मैं बात करता हूं। वे दो टाइम हो दो लाए मेरे फुल हो गए। आज मसाला चीज़ की अलग में क्या होता है? वही मत रात में
अब बाबा राजी हेलो गाइस ये क्या है लाख कोशिश करो आज हम ही जीते फुल हो गया पेट फुल हो गया ऊपर भाई मार ये लगे आजा ऊपर भाई पूरा मार ठीक है रखा दे उसको अगली वीडियो आ रही है उस वीडियो में लगा यार बोले मसल है छोड़ सकते हैं अगर पास नहीं है तो छोड़ सकते हैं क्या है छोड़ना ये छोड़ना पानी नहीं छोड़ना पसीना नाला पसीना आ रहा है एक वजह गर्मी से खाने वाटर में मेलन होता है रामेन चल खत्म हो गई वापस जा रहे हैं फिलहाल लाले सारी गड्डी लाले सारी गड्डी लाले बीस करने का डबल चल वाली आ रही है लाला ओए लाला वाली आ रही कोई बात नहीं मैं जान कर है ये जान अच्छा जी इस लोग के पेट फुल उस वाला तो मेरा भी पूरा गया हाली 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 पनिशमेंट वास्ते तैयार हैं हम जीत गया यार कट्टो काट याद दे देना उधर है तो पापे उम्र मनो सबज मार चुका दी आज तो सारे बदले ला बन गए संग जेडी दसने पनिशमेंट केड़ी है ए सरकार जी ए जनाब गुब्बारे च पानी भरिया ठंडा जीत गया तो वहां पनिशमेंट जनाब ए गुब्बारे च पानी ते ऐसा पुट्टा है इसने ऊपर जेड़ा इनाम ते दियो भाई कटो किनो ना 1 2 3 4 5 5000 मैंने जीत लिया पापा मेरा तलब है लाले सारी गड्डी माफी दे माफी फाड़ छोड़ो जैसा 1 2 3 दे जो माफी लाले पूरा नाच गया ये सी आज ने वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना मिलने नेक्स्ट वीडियो अल्लाह हाफिज़।